भाई साहब शुक्र मानिए आपकी गेट लगा हुआ है मेरे आवाज पर। अरे शुरू करो भाई। के बंद रखा हूँ मजबूरियों की जंजीरों में, वरना अभी तक मैं आपको क्या क्या दिखवा देता। भाई साहब शुक्र मानिए आप की गेट लगा हुआ है मेरे आवाज पर, वरना अभी तक मैं आपकी कुर्सी की पेटी पर 14 तोपों की सलामी दिलवा देता।